क्या आप खांसी होते ही कफ सिरप ले लेते हैं? अगर ये आप करते हैं तो जाने अनजाने में बहुत बड़ी गलती कर रहे हैं, क्योंकि आप लंग्स की नेचुरल क्लीनिंग प्रोसेस को खुद ही रोक के उसे खतरे में डाल देते हैं। हमारा लंग्स की इनर सरफेस पर विशेष कोशिकाएं होते हैं, जिसे गोबलेट सेल कहा जाता है, जो म्यूकस नाम का एक चिपचिपा पदार्थ बनाता है। बहुत लोग इसे गंदगी समझते हैं, मगर ये गंदगी नहीं बल्कि एक जैविक सुरक्षा कवच है, जो डस्ट, बैक्टीरिया और वायरस को अपने अंदर फंसा लेता है। इसके बाद बहुत सारे छोटे छोटे बाल जैसे स्ट्रक्चर होते हैं, जिन्हें सीलिया कहा जाता है। ये म्यूकोस को धीरे धीरे गले की ओर ढकलता है। इस प्रोसेस को म्यूकोसिलियरी एस्केलेटर कहा जाता है। लेकिन जब म्यूकस बहुत ज्यादा मात्रा में होता है तो शरीर एक इमरजेंसी सिस्टम एक्टिवेट करता है और खांसी आती है। खांसी के दौरान हवा तेज गति से बाहर निकलती है, जो गहराई में जमा म्यूकस को बाहर निकाल देती है। इसलिए हर खांसी को तुरंत दबाकर रखना अच्छा नहीं है। इनिशियल स्टेज में भाप ले लो, ज्यादा पानी पी लो और शरीर को अपनी क्लीनिंग प्रोसेस पूरी करने दो। ये पूरी प्रोसेस 1 से 2 हफ्ता चलेगी और अपने आप खांसी कम हो जाएगी। हाँ, अगर सांस लेने में तकलीफ हो या खांसी लंबे समय तक बनी रहे तो डॉक्टर की सलाह अवश्य लें। स्वास्थ्य को समझिए, केवल दवाइए नहीं।